देव टीचिंग्स ऑफ ऋषभ देव वेरी इंपॉर्टेंट सेक्शन ऑफ श्रीमद भागवतम और श्री प्रभुपाद के सबसे ज्यादा अगर कहीं लेक्चर मिलेंगे किसी एक विषय पे तो टीचिंग ऑफ ऋषभ देव के ऊपर मिलेंगे अराउंड अराउंड इसमें एक एटलीस्ट मेरे को यहाँ तक याद है फिफ्थ कैंट टू फिफ्थ चैप्टर वर्स 1 देयर आर मोर देन 18-19 लेक्चर्स ऑफ प्रभुपाद दिस टीचिंग्स ऑफ लॉर्ड ऋषभ देव वेरी इंपॉर्टेंट सेक्शन सो लेट्स प्रे एंड बिगिन सो दैट वी कैन अंडरस्टैंड दिस सेक्शन एंड वी कैन ऑल्सो inculcate and also apply this session and these teachings in our life. That's very important. Omagyanatimirandhasya jnananjana shalakaya chakshuru unmilitam yena tasmay shri guruve namaha shri chaitanya manobhishtam sthapitam yena bhutale svayam rupa padamaniyam dadati svapadantikam vandeham shri guru shri yutapadakamalam shri gurun vaishnavamsya श्री रूपं सागर जातं सहगना रघुनाथन्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजन सहितं कृष्ण चैतन्य देवं श्री राधा कृष्ण पादान सहगन ललिता श्री विशाखान्वितं हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमस्तुते तप्त कांचन गौरांगी श्री राधे वृंदावनेश्वरी विश्वांसुते देवी प्रणमामि हरि प्रिय वांछाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासदेव भक्तवृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे नमो विष्णुपादाय कृष्ण कृष्णाय श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिनिति नाम्ने नमस्ते सरस्वते गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषण्यवादी पाश्चादेशकारिणे सो कंटिन्यूइंग अवर सीरीज और हम सब फिफ्थ कैंटो से पढ़ रहे हैं और फिफ्थ कैंटो में चार चैप्टर्स पढ़ लिए हमने और उसमें बहुत इंपॉर्टेंट जितनी टीचिंग्स थी जो प्रभुपाद ने एम्फसाइज की हैं और राजा ऋषभ देव के बारे में उनसे पहले उनके पिता नाभि नाभि से पहले अग्निधर और अग्निधर से पहले राजा प्रियव्रत की वंशावली का वर्णन राजा ऋषभ देव बहुत ही क्रुशियल जंक्शन पे इज सुप्रीम पर्सनैलिटी ऑफ गॉड हिमसेल्फ स्वयं भगवान है जो आए थे आज से करीब करीब कई वर्षों पूर्व और बहुत अपने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट शिक्षाओं को देख करके गए थे सो Fifth canto, fifth chapter, Lord Rishabhdev's teachings to his 100 sons. Out of 100 sons, he is giving very important teaching. Param Pujaniya Gopal Krishna Maharaj batate hain ki in shikshaon ka ek bhi shiksha, only one, any of the one shloka, agar isko bhi hum apne jeevan mein utar lein, so that would be of a great, great success of our life. Bahut badi cheez. So, we'll read the summary of the chapter or then we will go further. In this chapter, there is a description of Bhagavad Dharma, religious principles and devotional service that transcendent religious principles for liberation and the mitigation of material miseries. It is stated in the chapter that a human being should not work hard like dogs and hogs for sense gratification. The human life is specially made for the revival of a relationship with the Supreme Lord, and to this end, all kind of austerities and penances should be accepted. By austere activities, one's heart can be cleansed of material contamination, and as a result, one can be situated on the spiritual platform. To attain this perfection, one has to take shelter of a devotee and serve him. Then the door of liberation will be open. Those who are materially attached to a woman and sense gratification gradually become entangled in material consciousness and suffer the miseries of birth, old age, disease, and death. Those who are engaged in the general welfare of all and who are not attached to children and family are called Mahatmas. Those who are engaged in sense gratification, who act piously or impiously, cannot understand the purpose of the soul. Therefore, they should approach a highly elevated devotee and accept him as a spiritual master. By his association, one will be able to understand the purpose of life. Under the instruction of such a spiritual master, one can attain devotional service to the Lord. Detachment from material things and tolerance of material misery and distress. One can then see all living entities equally, and one becomes very eager to know about transcendental subject matters. Endeavoring
persistently for the satisfaction of Krishna, one becomes detached from wife, children, and home. He is not interested in wasting time. In this way, one becomes self-realized. A person advanced in spiritual knowledge does not engage anyone in material activity. And one who cannot deliver another person by instructing him in devotional service should not become a spiritual master, father, mother, demigod, or husband. Instructing his 100 sons, Lord Rishabhdev advised them to accept their eldest brother, Bharata, as their guide and lord, and thereby serve him. Of all living entities, the Brahmanas are the best, and above the Brahmanas, the Vaishnavas are situated in an even better position. Serving a Vaishnava means serving the Supreme Personality of Godhead. Thus, Shukdev Goswami described the characteristics of Bharat Maharaj and the sacrificial performance executed by Lord Rishabhdev for the instruction of the general populace. Yes, so these are some broad outlines. जिसमें कि पूरा चैप्टर डिवाइडेड है और बहुत इंपॉर्टेंट शिक्षाएं हैं इसमें. सो यू कैन रिपीट फ्रॉम योर ओन एंड, अपने एंड पे इसको रिसाइट कर सकते हैं, कीपिंग द वॉइस म्यूटेड. वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड्स. ऋषभ वाच नायम देह देह भाजाम नरलोके कष्टान कामन हते विदभुजामये तपो दिव्यम पुत्रकायेन सत्वम शुद्धयजस्मात् ब्रह्म सौख्यम तो अनंतम. वेरी ब्यूटिफुल वर्स. ब्रह्म सौख्यम तो अनंतम. लेट्स सी द मीनिंग ट्रांसलेशन. सो लॉर्ड ऋषभदेव टोल्ड हिज सन्स, माय डियर बॉयज, ऑफ ऑल द लिविंग एंटिटीज हु हैव एक्सेप्टेड मेटल बॉडीज इन दिस वर्ल्ड, वन हु हैज बीन अवॉर्डेड दिस ह्यूमन फॉर्म शुड नॉट वर्क हार्ड एंड डे एंड नाइट simply for sense gratification, which is available even for dogs and for hawks that eat stool. One should engage in penance and austerity to attain the divine position of devotional service. By such activity, one's heart is purified, and when one attains this position, he attains eternal blissful life, which is transcendental to material happiness and which continues forever. Very important sections by Srila Prabhupada. Yes, we can read the purport. In this verse, Lord Rishabhdev tells his son about the importance of human life. The word Dehe Bhag refers to anyone who accepts a material body, but the living entity who is awarded the human form must act differently from animals. Animals like dogs and hogs enjoy sense gratification by eating stool. After undergoing severe hardship all day, human beings are trying to enjoy themselves at night by eating, drinking, having sex, and sleeping. At the same time, they have to properly defend themselves. However, this is not human civilization. Human life means voluntary practicing suffering from the advancement of spiritual life. There is of course suffering in the lives of animals and plants, which are suffering due to their past misdeeds. However, human beings should voluntarily accept suffering in the form of austerity and penances. Very well. You can start from here. After undergoing severe hardship. After undergoing severe hardship all day, human beings are trying to enjoy themselves at night by eating, drinking, having sex, and sleeping. At the same time, they have to properly defend themselves. However, this is not human civilization. Human life means voluntary practicing suffering from advancement of spiritual life. There is, of course, suffering in the lives of animals and plants, which are suffering due to their past misdeeds. However, human beings should voluntarily accept sufferings in the form of austerity and penances in order to attain the divine life. After attaining the divine life, one can enjoy happiness eternally. After all, every living entity is trying to enjoy happiness. But as long as one is encased in the material body, he has to suffer different kinds of miseries. A higher sense is present in the human form, but we should act according to superior advice in order to attain eternal happiness and go back to Godhead. It is significant in this verse that the government and the natural guardian, the father, should educate subordinates and raise them to Krishna consciousness. Devoid of Krishna consciousness, every living being suffers in the cycle of birth and death perpetually. To relieve them from this bondage and enable them to become blissful and happy, bhakti yoga should be taught. A foolish civilization neglects to teach people how to rise to the platform of bhakti yoga. Without Krishna consciousness, a person is no better than a dog or hog. The instructions of Rishabhdev are very essential at the present moment. People are being educated and trained to work very hard for sense gratification. Person's gratification, and there is no sublime aim in life. A man traveled to earn his livelihood, leaving home early in the morning, catching a local train, and being packed in a compartment. He has to stand for an hour or two in order to reach his place of business. Then again, he takes a bus to get to the office. At the office, he works hard from 9 to 5.
Then he takes 2 or 3 hours to return home. After eating, he has sex and goes to sleep. For all this hardship, he only happiness is little sex. Yen methunadi grahamedi sukham hi tucham. Rishabh Dev clearly says that human life is not made for this kind of existence, which is enjoyed even by the dogs and hogs. Indeed, dogs and hogs do not have to work so hard for sex. A human being should try to live in a different way and should not try to imitate dogs and hogs. The alternative is mentioned. Human life is meant for tapasya, austerity and penances. By tapasya, one can get out of the material clutches. When one is situated in Krishna consciousness, devotional service, his happiness is guaranteed eternally. By taking to bhakti yoga, devotional service, one existence is purified. The living entity is seeking happiness life after life, but he can make a solution to all his problems simply by practicing bhakti yoga. Then he immediately becomes eligible to return home back to Godhead as confirmed in Bhagavad Gita. Janma karma chame devyam evam yoviti tatvata tatva deham punarjarpan neti mam eti so arjuna. One who knows the transcendental nature of my appearance and activities does not, upon leaving the body, take his birth again in this material world, but attains my eternal abode, O Arjuna. So, very, very important instructions given by Lord Rishabh Dev. Aur Prabhupada ke purpose, usi aur gehrai ko samjhate hue, what's the depth we should try to understand. Let's go to the mool, the root verse. We'll try to understand from there also, very important things. Nayam, you know, not this, you know. Deha deha bhaja narloke. Jin jin ko ye sharir mila hai, you know. Aur is sharir ko, when they want to enjoy, jab sharir ko bhogna chahte hain, enjoy karna chahte hain, you know. To bahut kashton ke saath karna padta hai. Apni ichhaon ko pura. Is sansaar mein apni koi bhi ichhaon ko pura karna itna aasan nahi hai. Abhi lag sakta hai ki to bada aasan hai. घर पे बैठ के लॉकडाउन में काम करके पैसे आ जा रहे हैं, लेकिन उसमें भी अपना ही संघर्ष है, अपनी समस्याएं, अपनी परेशानियां हैं, ये हम सब जानते होंगे। दूसरी चीज कि इतना कुछ करने के बाद भी ये जो सुख है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। व्हाट अ पर्सन इज गेटिंग आउट ऑफ द एंड ऑफ अ डे, दैट्स मोर इम्पोर्टेंट। ये जो भौतिकतावादी लोग हैं, अगर आप देखोगे अंत में दिन में क्या मिलता है उनको, थोड़ा सा सुख। प्रभुपाद बता रहे हैं किन किन चीजों का सुख हो सकता है। थोड़ा खाने का सुख हो सकता है, थोड़ा सोने का सुख हो सकता है, थोड़ा मैथुन का सुख हो सकता है, इन सब चीज़ों का कुछ छोटा थोड़ा सुख है। और वो सुख को एक वर्ड यहाँ कंपेयर करते हैं ऋषभ देव, बताते हैं विद भुजाम, विद भुजाम। विद भुजाम मतलब दिस इज मीन्स अ पर्सन हु एंजॉय स्टूल। स्टूल मतलब मल, गंदा, जो खास करके हॉग्स या पिग्स में हम देखते हैं, है ना। दे एंजॉय ईटिंग स्टूल। भुजाम, भुजाम मतलब होता है शब्द का कि जैसे हम सभी घर में हमने सब खाए होंगे खाने पीने, ना खाने पीने में एक चीज़ बनती है, भुजिया खाते हैं, सब्जी, आलू की भुजिया बना दी हमने, भिंडी की भुजिया बना दी हमने। तो भुज, ये जो भुज शब्द आता है मतलब जिसको बहुत अच्छे से पकाया गया हो। और क्यों पकाया जाता है? ताकि उसमें और अच्छा टेस्ट आएगा। मोर यू फ्राई इट, मोर यू मेक इट पैलेटेबल, मोर इट अपीयर्स टेस्टी। तो हॉक से कंपैरिजन करते हैं और ऋषभ देव कर रहे हैं ये इतनी बड़ी सभा में। आप सोचो ये सभा है, करीब करीब इतने बड़े बड़े ऋषि मुनि बैठे हैं वहाँ पे, और उनके मंत्री वगैरह बैठे हैं सारे, और साथ ही साथ उनके 100 पुत्र बैठे हैं, उनको इतनी इंपॉर्टेंट शिक्षा दे रहे हैं। तो ये कर्तव्य है, एक पिता का कर्तव्य, एक राजा का कर्तव्य, कि अपने पे जो डिपेंडेंट लोग होते हैं उनकी आँखों को खोलना। क्योंकि अगर हम अपने डिपेंडेंट्स की आँखें नहीं खोलते तो आगे, वैसे इसी सेक्शन में आएगा ऋषभ देव की शिक्षाओं में, 18th वर्स में आता है, गुरु न सस्यात, पिता न सस्यात, सजनों न सस्यात, जननी न सस्यात, न देवज सस्यान, न पतिश सस्यान, न मोचये द समुपेत मृत्यु, है ना। ये 6 पोजीशंस बताई हैं। 6 पोजीशन कभी किसी को स्वीकारने नहीं चाहिए जब तक कि वो अपने डिपेंडेंट को जन्म मृत्यु के संसार से बाहर ना निकाल लें। ये गुरु का कर्तव्य है, पिता का, माता का, देवता का, रिश्तेदार का, पति का, ये सब बड़े रिस्पॉन्सिबल पोजिशन होती हैं। तो वही रिस्पॉन्सिबल पोजीशन को लॉर्ड ऋषभ देव खुद निभा रहे हैं और एनलाइटन कर रहे हैं। एनलाइटनमेंट, इसी पे सबसे बड़ी कृपा है, उसको एनलाइटन करना। हम लोग नाना प्रकार की कृपा तो कर देते हैं लोगों पे, खाने को दे देते हैं उसको, उसके रहने की व्यवस्था कर देते हैं, ठंड है तो गर्म कपड़े दे दिए, कुंवारी स्त्रियाँ हैं तो उनकी शादी करा दी, अनाथ बच्चों के लिए अनाथालय खुलवा दिए, कोई बूढ़ा है तो उसको किसी वृद्धाश्रम में डलवा दिया। वैसे कितने धर्मार्थ के कार्य और कितने सेवा और कितना समाज सेवा के नाम पे चल रहा है संसार में।
लेकिन वास्तविक रूप से क्या करना चाहिए इसका ज्ञान बहुत कम लोगों को है। और लेकिन भगवान बताते हैं सबसे बड़ी अनुकंपा किसी पर कर सकता है कोई ना, तो वो कर सकता है क्या, किसी को इस संसार के बंधन से बाहर निकाल ले। इसलिए भगवान की बात को बोलते हैं तेषा मेवा अनुकंपार्थ अहम अज्ञान जमा आश्यामी आत्मभावस्तो ज्ञान दीपे न भासतो। तो भगवान भी किसी पे बहुत अनुकंपा करते हैं, बहुत करुणा करते हैं, कृपा करते हैं, तो उसके ऊपर क्या करते हैं, उसके अंदर वो ज्ञान का दीपक जलाते हैं, ज्ञान दीपे न भासतो। देखो ये सबसे बड़ी कृपा है किसी के ऊपर, उसको एनलाइटन करना। व्यक्ति चाहे तो संसार में कितने भी धर्मार्थ कार्य कर ले, स्थिति इसकी वही की वही रहती है। आप कितने गरीबों को खिला लो, वो अगले दिन फिर उसको भूख लगेगा। अब इतने ठंड में कमले दे दो, अगले साल उसको फिर ठंड लगेगी। दिस इज एन एंडलेस प्रोसेस। मटेरियल जो फॉर्म में मटेरियल प्लेटफॉर्म पे जितना भी हम लोग समाज सेवा सोचते हैं या करते हैं या इनके बारे में देख रखा होगा, मैं भी नहीं भी किया होगा तो, बट स्टिल हम सबको इतना जरूर पता होना चाहिए कि किसी पे सही में अनुकंपा होती है उसको एनलाइटन करना, उसको ज्ञान देना। इसीलिए सबसे ज्यादा जो सारे प्रकार के दान होते हैं उसमें सबसे बड़ा ज्ञान का दान होता है, लोगों को ज्ञान देना चाहिए। यही चीज ऋषभदेव कर रहे हैं और इतने बेसिक बेसिक चीजों में समझा रहे हैं, बता रहे हैं कि भाई देखो इतने कष्टों के साथ, इतने मेहनत के साथ जो तुम्हारा सुख है और जो एक पशु का सुख है मल खा करके, वो दोनों एक बराबर है। ये देखिए देयर इज अ कंपैरिजन, कंपैरिजन की दृष्टि देखिए कैसी है, किससे कंपेयर कर रहे हैं। बोले ये तो बहुत ही डेरोगेटरी रिमार्क्स हैं राजा ऋषभदेव के द्वारा। नहीं, डेरोगेटरी नहीं है, ये बहुत एनालिटिकली है, एनालिटिकल प्लेटफॉर्म से बता रहे हैं। एनालिटिकली मतलब किस प्लेटफॉर्म से सेपरेट कर रहे हैं ये हमें पता होना चाहिए, क्लियरली व्हाइट फ्रॉम ब्लैक, व्हाइट और ब्लैक बिल्कुल सेपरेट करके बता रहे हैं ये क्या है और वो क्या है। क्यों? क्योंकि देखिए हम सबको या किसी भी व्यक्ति को ऐसा लगता है कि उसका जो सुख है ना इस मानव देह में वो बहुत ज्यादा बेटर है जानवरों से, लेकिन ऐसा है नहीं। पशुओं का भी सुख सेम होता है, खाली फर्क क्या है कि जैसे प्रभाव उदाहरण देते हैं कि आप खीर खाते हैं, अब खीर खा सकते हैं आप एक सोने के कटोरे में या तो एक स्टील के कटोरे में या एक पत्तल में दोने में, किसी चीज में भी खा सकते हैं आप, लेकिन सब्सटेंस वही रहने वाला है, सब्सटेंस चेंज नहीं होता है। खीर तीनों प्यालों में एक है, लेकिन जो फर्क है वो हमें कहाँ दिखता है, एक्सटर्नल कवरिंग्स में। तो हमें लगता है जो गोल्ड में खीर खा रहे हैं उसका अलग आनंद है और जो पत्तल में या दोने में खा रहे हैं उनका आनंद कम है। नो, इट्स द सेम, इट्स ऑल टुगेदर सेम, इट्स नॉट डिफरेंट। इसीलिए ये जितनी भी एनालिसिस हम देखते हैं या एनालिसिस नहीं कहूँगा, जितनी रैशनल लेवल पे डिफरेंशिएट करते हैं, उसका होल एंड सोल पर्पस होता है हमें एनलाइटन करना कि हम और बड़े सुख को प्राप्त कर सकते हैं। और हमारे लिए सुख क्या है वो बता रहे हैं ऋषभदेव, ब्रह्म सौख्यम तो अनंतम, है ना, वी हैव दैट राइट ऑफ गेटिंग दैट ब्रह्म सुख, उस ब्रह्म सुख को प्राप्त कर सकते हैं। और ब्रह्म सुख क्या है, इंटरेस्टिंगली वो ब्रह्म सुख बताया गया भगवद्गीता में The sixth chapter, I'll just open it for you. But interesting है वो। भगवान बताते हैं कि एक बार वो सुख कभी किसी को जीवन में प्राप्त हो गया ना, just once, तो उस सुख को प्राप्त करने के बाद वो कभी भी इंसान किसी और सुख की कामना नहीं करता है। That's a very interesting verse. I'll just open it. Yeah, Prabhu, yeah. कहने का अर्थ है सुखम आत्यांतिकम, ये आत्यांतिक ऐसा सुख है इसका कभी अंत नहीं होता है। यत बुद्धित ग्राह्यम अतीन्द्रियम, ये किसके द्वारा प्राप्त होता है, विद द ट्रांसेंडेंटल सेंसेस, ये सुख इंद्रियां हैं, विद द ट्रांसेंडेंटल सेंसेस वी गेट दिस टाइप ऑफ हैप्पीनेस। आप भी आगे कह रहे हैं भगवान, यम लब्धवा चापरम लाभम मन्यते नादिकम ततम, एक बार किसी को ये सुख मिल गया ना, यम लब्धवा एक बार मिल गया है ना, चावरम लाभम मन्यते नादिकम, इससे बड़ा उसको लगता है संसार में कुछ नहीं रह गया मेरे को प्राप्त करने के लिए, नथिंग एल्स, नाउ आई हैव अचीव्ड ऑलमोस्ट द बिगेस्ट हैप्पीनेस ऑफ दिस लाइफ, इससे बढ़कर कुछ नहीं है। वैसे भक्ति में आज भक्तों को अपने प्रिंसिपल्स को कॉम्प्रोमाइज करने के लिए बोला जाए तो हार्डली कोई होगा जो अपने प्रिंसिपल्स पे कॉम्प्रोमाइज करेगा।
भले उसको कितना भी पैसा दे दें, कितने भी एलोरमेंट्स दे दें, बिकॉज नाउ ही इज वेरी मच कन्विंस्ड कि जो मुझे मिल चुका है उससे मैं कभी समझौता नहीं कर सकता, आई कैन नॉट डिविएट एन इंच, है ना। इसी में प्रभात भी अपने इस चीज को बताते हैं कि सी ही सेज दस दिस परफेक्शन, जो परफेक्शन पीछे डिस्क्राइब किया हुआ है, इज कैरेक्टराइज्ड बाय वन्स एबिलिटी टू सी सेल्फ बाय द प्योर माइंड एंड टू रिलिश एंड रिजॉइस इन द सेल्फ इन दैट जॉयस स्टेट। उस स्थिति में, उस आनंद की स्थिति में क्या होता है, one is situated in boundless transcendental happiness through transcendental self-realization. One never departs from the truth, and upon gaining this he thinks that there is no greater gain. Being situated in such a position, one is never shaken, even in the midst of the greatest difficulty. This indeed is actual freedom from all miseries arising from the material contact. Right? So that's what we got to know. In Bhagavad Gita, mein, Bhagavan is verse ko bahut hi gehrai se describe karte batate hain ki sukh hai kya? What is that happiness all about? Right? So when we see such a thing, aisa sukh hai sansar mein, aisa sukh mil sakta hai, Bhagavan bhi sukh ki चाहते हैं, एक जीवात्मा को सुख मिले, लेकिन उसको प्राप्त कैसे करें, हाउ टू गेट दैट, उसी के लिए ऋषभदेव कह रहे हैं तपो दिव्यम पुत्र का ये न सत्यम शुद्धयेत यस्मात् ब्रह्म सौख्यम तनुत। तपो दिव्यम, एक दिव्य तपस्या करनी पड़ेगी एक दिव्य तपस्या, जब तक वो दिव्य तपस्या व्यक्ति ने नहीं की है इस मनुष्य जीवन में, है ना, तब तक उस सुख को प्राप्त नहीं, बहुत मुश्किल है। और उस दिव्य तपस्या को करके होता क्या है, व्हाट हैपेंस, यस्मा शुद्धेत, शुद्ध पवित्र होते हैं, इसलिए कहते हैं कि पवित्रता बहुत इंपॉर्टेंट है। व्हेन वी आर क्लीन, पवित्रता, फिर उस चीज को ग्रेस कर पाना बहुत आसान होता है। देखिए, एक नया भक्त हो, पुराना भक्त हो, या बीच का भक्त हो, किसी भी लेवल भक्ति में होना, किसी भी स्तर के भक्ति पे सबको एक ही चीज कर रहे हैं, एक ही नाम जप कर रहे हैं, मंत्र तो किसी के लिए चेंज हुआ नहीं है, एक ही भगवद गीता पढ़ रहे हैं, एक ही श्रीमद भागवतम है, एक ही जतेंद्रतामृत है, और सभी के पास अवेलेबल है, आराम से ऑनलाइन कोई भी कुछ कर सकता है। लेकिन कुछ भक्त होते हैं उनको बारंबार इसको पढ़ते हैं, और कुछ लोग होते हैं एक बार पढ़े उसके बाद बोर हो गए, वो एक बार में ही खाली मन भर गया, आप तो हमें पता चल गया सब्जेक्ट मैटर क्या है भागवतम का। नहीं, एक्चुअली दिस बुक्स आर नॉट द बुक्स फॉर इंफॉर्मेशन, ये इन्फॉर्मेशन की बुक्स नहीं है। Actually, these books are the books of transformation. हृदय में transformation लेके आती हैं, क्रांति लेके आती हैं। जब व्यासदेव ने श्रीमद् भागवतम की रचना शुरू भी नहीं की थी, तो नारद मुनि ने उनको बोल दिया था, लिखना शुरू कर दो, क्योंकि आपकी लिखी हुई ग्रंथ, खास करके जिसमें कि एक्सक्लूसिव ग्लोरिफिकेशन है भगवान का, वो क्या करेगा, क्रांति लेके आएगा लोगों के जीवन में। तद्वाग विसर्गो जनताग विप्लवो यस्मिन् प्रति श्लोक अवद्वत्यपि नमानी अनंतस्य शिवंगितानि यश शन्वंति गायन्ति ग्रंथि साधव। बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है ये, फर्स्ट कैंटो फिफ्थ चैप्टर में आता है। तद्वाग विसर्गो, एक एक शब्द जो भगवान के बारे में डिस्क्राइब करते हैं संसार में, उसमें इतनी शक्ति है, जनताग, जो जनता एकदम एकदम कहते हैं पाप में फंसी हुई है, विप्लव, विप्लव मतलब क्रांति लेके आ सकती है उनके जीवन में। और ऐसे वर्सेस को पढ़ के और हम सबके जीवन में क्रांति आ जानी चाहिए। यहाँ हम सबको भी अब मनुष्य जीवन को बहुत सीरियसली लेना चाहिए, इस मनुष्य जीवन का एक एक पल बड़ा कीमती है हम सबके लिए। इसीलिए हम सब अपने जितने ऑक्यूपेशनल ड्यूटीज भी करते हैं, काम भी कर रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं, उसमें एक एक समय का जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उसको बड़ा सोच समझ के करना चाहिए। तो टाइम मैनेजमेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर डिवोटीज ऑल्सो। क्यों? क्योंकि ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम सबको लगना चाहिए कि हाँ भाई समय तो हम लगा रहे हैं, लेकिन हम समय की गणना नहीं कर रहे हैं, कितना समय हमारा जा रहा है किस एक्टिविटी में। हमें जरूर करना चाहिए कि हमारे कितना समय कहाँ जा रहा है, किधर जा रहा है, क्योंकि हम सबके लिए एक एक पल बहुत कीमती है। और खास करके एक जो भौतिकतावादी होते हैं, उन भौतिकतावादियों के साथ क्या है, वो इस समय की कीमत को वो भी समझते हैं, लेकिन उनके लिए क्या है, टाइम इज मनी, पैसा समय है, पैसा क्या है, धन है, उस कम पैसे में जितना ज़्यादा धन कमा सको। लेकिन एक आध्यात्मिकवादी के लिए समय क्या है, उसको पता है कि कभी भी मेरे प्राण निकल सकते हैं, कभी भी मेरा शरीर छूट सकता है, मुझे क्या करना चाहिए, उस समय का भरपूर इस्तेमाल करना चाहिए अपने आध्यात्मिक प्रगति के लिए और खास करके तपस्या के लिए। अब जब बात तपस्या की आती है तो बड़ा घबराहट सा होता है, तपस्या क्यों,
इतनी तपस्या हम कर रहे हैं, अब कितनी तपस्या करेंगे, सारा तपस्या हम नहीं कर सकते। तपस्या के कंसेप्ट को समझना चाहिए, तपस्या क्यों दिया गया है, व्हाट्स द रीजन, तपस्या क्यों शास्त्रों में बताई गई है। तपस्या हमारे सिस्टम को, इस शरीर को, इस बॉडी को एक इंस्ट्रूमेंट माना जाता है, इस इंस्ट्रूमेंट माना जाता है शास्त्रों में। इवन भगवद्गीता में भगवान बताते हैं इस बात को, यंत्रारूढ़ानि मायाया, यंत्रारूढ़ानि माया, यंत्र, ये यंत्र है, एक मशीन है ये, और इस मशीन का इस्तेमाल किया जाता है। तो इस मशीन के कुछ डायनेमिक्स होती हैं, इस मशीन में आप बैठे हुए हैं, लेकिन एक स्पिरिचुअल ट्रुथ को प्राप्त करने के लिए आपको इस मशीन का इस्तेमाल करना है। ध्यान समझिएगा, कोई भी स्पिरिचुअल ट्रुथ ऐसे तो नहीं है सीधे आत्मा के स्तर पर भगवान दे सकते हैं, नो डाउट, लेकिन इस शरीर से भी कुछ चीजें ग्राहित की जाती हैं, समझी जाती हैं। इसके लिए इस बॉडी को थोड़ा सा तपस्या करनी पड़ती है, और ये तपस्या कैसी है, दिव्य तपस्या है। ये तपस्या किस कितने कितने प्रकार की है, आप ऐसे कोई अगर बता सके, मन की तपस्या, शरीर की तपस्या और वाणी की तपस्या, क्या क्या है, एनीबॉडी कैन गेस क्या क्या तपस्याएं होती है। आई जस्ट शो यू द एग्जैक्ट वर्स इन द 17th चैप्टर कृष्णा स्टेट्स, यस एनीवन, व्हाट आर द austerities for body, mind and words. Yes, you can just write on the chat, I think. I'll just open it for the timing. Theek hai, good. Okay, so let me show you. Yes, so let's see one by one. So this is a tapasya for the body. भगवान बॉडी के लिए तपस्या बताते हैं, क्या बताते हैं, देव द्विज गुरु प्राज्ञ पूजनम शौचम आजवम ब्रह्मचर्य अहिंसा च शारीरम तप उच्यते। तो शरीर की तपस्या बता रहे हैं भगवान, क्या क्या बता रहे हैं, वन शुड वर्शिप द सुप्रीम लॉर्ड, द ब्राह्मण, द स्पिरिचुअल मास्टर एंड द सुपीरियर लाइक्स फादर एंड मदर। तो ये हो गया पहला पार्ट, दैट इज देव द्विज गुरु और प्राज्ञ, इन सभी लोगों की हमें रिस्पेक्ट करनी चाहिए। This is called the austerity for the body. और क्या क्या है, देव मतलब भगवान स्वयं, द्विज मतलब जो ब्राह्मण होते हैं, गुरु ऑब्वियसली, और प्रज्ञा मतलब हमसे जो उम्र में बड़े होते हैं, पूजनम उनकी वर्शिप करनी चाहिए, उनको रिस्पेक्ट देनी चाहिए, शौचम क्लीनलीनेस, क्लीनलीनेस बहुत बड़ी तपस्या शरीर की तो करनी चाहिए, आजवम सिंप्लिसिटी, राइट। उसके बाद देन दिस इज फादर क्लीनलीनेस सिंप्लिसिटी सेलिब्रेसी एंड नॉन वायलेंस, ब्रह्मचर्य और अहिंसा, अच्छा तो ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए स्ट्रिक्टली और अहिंसा, ये सब हमारी बॉडी की तपस्या बताई गई शास्त्रों में, राइट। देन लेट्स सी द थ्री वर्सेस 14 15 16, ये सब कंटेस्ट कर लेना चाहिए, हमें याद रखना चाहिए इनको, इनके हमारे लिए मन की तपस्या क्या है, फिर इसके बॉडी की तपस्या क्या है और वाणी की तपस्या, वाणी की तपस्या देखिए क्या है, अनुद्वेग करम वाक्यम सत्यम प्रियम हितम चयत स्वाध्याय अभ्यासनम चैव वाङ्मय तप उच्यते। तो पहला है अनुद्वेग करम वाक्यम, हमारे वाक्य ऐसे होने चाहिए जो दूसरे के अंदर अनुद्वेग पैदा ना करे, अनुद्वेग मतलब दूसरे को एजिटेट करना, परेशान करना। लोग संसार में दूसरे को चिढ़ाना बड़ा पसंद आता है लोगों को, उसको हमने चिढ़ा दिया, उसको तकलीफ दे दी, मेरे दिल को कितनी राहत मिल रही है उसको तकलीफ में देख करके, वाह क्या बात है, ऐसी कोई बात बोलनी है कि एकदम उसके दिल को ऐसा ठेस पहुंचाऊंगा, ऐसी ठेस पहुंचाऊंगा उसको भी पता नहीं होगा क्या बोला मैंने उसको, ऐसा हमेशा माइंड में ये चलता है लोगों के ना, रिवेंजफुल एटीट्यूड होता है, ऐसी कोई बात बोलूं उसको इट शुड जस्ट पियर्स हिज हार्ट, अनुद्वेग करम वाक्य, तो ऐसी बातें नहीं बोलनी चाहिए, है ना। सत्य, सत्य बोलिए, सत्य बोलिए, लेकिन कैसे सत्य बोलिए, बोलेंगे सत्य बोला तो फिर तो लोग बोलेंगे यार तो बहुत ही मुंह फट है, मुंह पे कुछ ही बोल देता है। सत्य का मतलब ये नहीं है, सत्यम दो चीजें और ऐड की हैं उसके पीछे, प्रियम हितम चयत, हाँ प्रिय, द यूज ऑफ लैंग्वेज, द वर्ड्स जैसे आप यूज कर रहे हो बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे वर्ड्स यूज करना, सत्य बोलिए अच्छे शब्द यूज करके, और उसके हित में बोलिए, उसके हित में होना चाहिए, उसके भले के लिए होना चाहिए, उसके भले के बारे में सोच के बोलिए, उससे कुछ भला हो रहा है कि नहीं हो रहा है। फिर स्वाध्याय अभ्यासनम चैव, फिर जैसे शास्त्र होते हैं, वैदिक शास्त्र होते हैं, इनको उच्चारण करना चाहिए, इनको गाना चाहिए, इनको उच्चारण करना चाहिए, तो क्या होता है स्वाध्याय अभ्यासन, जिससे हमारी वाणी शुद्ध होती है, भजन होते हैं, इतने सुंदर सुंदर भजन लिखे गए हैं वैष्णव आचार्यों के द्वारा, उनको गाना चाहिए, तो अपने टंग का इस्तेमाल इन चीजों में करना चाहिए। तो ये कही जाती है वाङ्मय तपोच्यते, ये हमारी वाणी की तपस्या है, और फिर मन की तपस्या है, सबसे कठिन तपस्याओं में आती है मन की तपस्या। तो शरीर, वाणी और फिर मन, मन की तपस्या क्या बताते हैं, मन प्रसाद सोमत्व मौनम आत्म विनिग्रह,
भावसमशुद्धिरिति एतत्तप्सो मानसम उच्यते मन प्रसादात। अब देखिए मन की तपस्या बहुत कठिन होती है, कई बार समझाते हैं तो लोग लड़ाई कर लेते हैं, कैसे आप कह रहे हो ये हो ही नहीं सकता। जैसे पहला एग्जांपल देता हूँ आपको, मन प्रसादात, मन को संतुष्ट रखना चाहिए, जो मिल जाए जीवन में संतुष्ट रहो। कई बार लोग बोलते हैं कि इससे आप मन संतुष्ट अगर हो गया तो हमारे अंदर वो अर्ज खत्म हो जाएगी दुनिया में कुछ करने की, हमारे अंदर वो अर्ज नहीं रह जाती कुछ करने की। देयर शुड बी सम अर्ज टू डू समथिंग इन दिस वर्ल्ड। तो अगर माइंड सेटिस्फाइड है फिर अर्ज कहाँ से आएगी? तो सिंपल सुधारा उदाहरण है, हमेशा अर्ज ऐसे नहीं आएगी कि समबडी इज किकिंग यू एंड देन यू आर ओनली वर्किंग। इसलिए हमेशा ऐसा नहीं कि मेटल मोड्स हमेशा किक करती रहे, पुश करती रहे, तभी हम काम करेंगे, तभी इंस्पायर्ड फील करेंगे। नो, इट्स नॉट लाइक दैट। आप संतुष्ट रहिए, आपने मेहनत की, सब कुछ करिए, जो मिल गया बी सेटिस्फाइड, मन प्रसाद। स्वामत्वम, स्वामत्व मतलब माइंड की जो थिंकिंग, मन जो सोचता है उसकी जो थिंकिंग प्रोसेस और उसकी सोचने का तरीका बहुत सरल होना चाहिए। इट्स नॉट टू कॉम्प्लेक्स, बहुत कॉम्प्लेक्स नहीं होना चाहिए, सरल मन होना चाहिए। जिसका मन जितना सरल होता है उसके लिए भक्ति बहुत सरल होती है, जिसके लिए मन बड़ा कॉम्प्लेक्स होता है ना उसके लिए भक्ति बहुत कॉम्प्लेक्स है, वेरी कॉम्प्लेक्स। इसलिए मन को समत्व रखना चाहिए। समत्व का अर्थ है इट शुड बी वेरी वेरी सिंपल इन इट्स थॉट प्रोसेस, मन समत्व, राइट। मौनम, मौनम मतलब साइलेंस। साइलेंस का मतलब होता है कि वेन एवर रिक्वायर्ड देन ओनली स्पीक, और इवन इफ यू हैव टू स्पीक, स्पीक समथिंग विच हैज सम कनेक्शन विद द सुप्रीम, भगवान से कुछ कनेक्शन हो तो बोलना चाहिए, दैट इज मौनम। आत्मविनिग्रह, सेल्फ कंट्रोल ऑन द माइंड, माइंड में कितनी सारी चीजें आती हैं लेकिन उसको कंट्रोल करना चाहिए, आत्मविनिग्रह। ये एकमात्र श्लोक ऐसा है इस दुनिया की कितनी सारी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकता है। कृष्ण के एक एक श्लोक गीता के ऐसे ऐसे हैं कि अगर इसके पढ़ाया जाए घंटे घंटे बैठा के ना, एक एक वर्ड्स को तोड़ तोड़ के डिटेल में पावर पॉइंट बना के लोगों के समस्याएं जीवन की सॉल्व हो सकती हैं खाली श्रीमद् भगवद गीता पढ़ करके। भाव समशुद्धि, भाव समशुद्धि, हाँ एति एतत् तापसं मनोच्यते। भाव समशुद्धि का मतलब है अपनी एग्जिस्टेंस को शुद्ध करना चाहिए, अपना खाना पीना रहना, एवरीथिंग शुड बी प्योर। बिकॉज हमारी माइंड ऐसा नहीं है कि हमारे रहन सहन पर डिपेंड नहीं करता, हमारे रहन सहन बहुत डिपेंड करता है। हाउ वी लिव, हाउ वी ईट, वॉट टाइप ऑफ पीपल वी एसोसिएट विद एंड वॉट टाइप ऑफ थिंग्स वी आर टेकिंग इन साइड अवर बॉडी, क्या सुनते हैं क्या देखते हैं, ये बहुत मैटर करता है हम सबके जीवन में। तो ताप मानसम उच्यते, ये तपस्या मन की, अपनी शरीर को एक सही वो रखना, तपस्या का पालन करना। यही बात यहाँ पे ऋषभदेव कह रहे हैं कि ये मनुष्य जीवन बहुत दुर्लभ है, और इस दुर्लभ मनुष्य जीवन में क्या करना चाहिए, वी शुड यूज दिस बॉडी टू रियलाइज व्हाट ब्रह्म सौख्यम तो अनंतम। दैट्स अ वेरी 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 इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ हिज टीचिंग्स। सो आई विल टेक सम पॉइंट्स फ्रॉम द पर्पस एंड देन आई विल टेक टू द सेकंड वर्स, बिकॉज मैं सो रहा था एक एक वर्स इतने पावरफुल हैं कि वी कैन नॉट जस्ट स्किप थ्रू इट, वी कैन नॉट रन थ्रू इट। सो दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट। नाउ सी, प्रभुपाद इज रियली expressing his deep compassion for the people in general. Prabhupada keh rahe hain, dekhiye dhyan se purport mein, human life means voluntarily practicing suffering for the advancement of spiritual life. Voluntary, aapki apni ichha se karna hoga, isme koi zabardasti nahi kar sakta aapke sath, aisi koi zor zabardasti nahi hai, aap nahi bhi suba uth ke mara karoge to koi kuch nahi kehne wala hai, that's it, aapke upar hai, lekin aapko khud ye decision lena padega, that's your own personal choice. That's why it's a voluntary practice. It cannot be pushed. It cannot be forced. It has to be done voluntary. Life में आप कहीं भी हो, आपको मान लो खाने का regulation है, okay, you don't have to eat unoffered food, let's suppose. लेकिन आपके ऊपर है, आप कहीं भी खा भी सकते हो, ऐसे कोई आपको देखने नहीं जा रहा, रोकने नहीं जा रहा, but it's your integrity. ये आपकी honesty है, आप कितना कर पाते हो। तो इसलिए क्या ये voluntary है, this is a voluntary suffering, है ना? This is of course suffering in the lives of animal and plants. हर योनि में समस्याएं, लेकिन जो ह्यूमन बीइंग वॉलंटरली कभी सफरिंग को एक्सेप्ट करता है ना, इज फॉर द हायर पर्पस, फॉर द डिवाइन लाइफ, है ना? एंड आफ्टर अटेनिंग द डिवाइन लाइफ वन कैन एंजॉय दैट हैप्पीनेस इटर्नली। इसीलिए एक जीवन, एक जीवन एक जीवन देना है, ज्यादा नहीं। और क्या जीवन देना है? तपस्या का जीवन। फॉर एग्जाम्पल, रिमेम्बर एक डिवोटी बिगनिंग डेज ओवर कॉलेज, उनको बहुत एक आसक्ति थी एक एक दुकानदार के यहाँ से समोसे खाने की। सो इन वी वर इन इनिशियल डेज, और उस टाइम पे
we are just into Krishna consciousness, that is 2006. So we have used to have classes, or somehow Bhakt, he was 1 year senior than me, उनको ये था कि रोज कम से कम उस दुकान पे जाके एक समोसा जरूर खाना है, ये फॉर श्योर, क्योंकि ही कैन नॉट गिव इट अप, बहुत समय तक नहीं छोड़ पा रहे थे। लेकिन एक दिन क्या हुआ, देखो भजन करने से क्या प्रभाव होता है, भजन करते रहने से, माला करते रहने से, भक्ति करते रहने से कभी कोई चीज स्ट्राइक कर जाती है मन में, और जब एक बार स्ट्राइक कर जाती है तो व्यक्ति उन चीजों को बहुत सीरियसली लेता है। तो उस दिन जो डिवोटी सीनियर डिवोटी क्लास दे रहे थे, उन्होंने एक बात बोली, और उनको एक्चुअली कहीं ना कहीं से पता चल गया था कि वो भक्ति आ सकती है, वो कहीं ना कहीं वो समोसा खाना नहीं छोड़ पा रहे। तो उन्होंने बोला, उस समय समोसे बड़े सस्ते आते थे, 2 रुपए के समोसे। तो उन्होंने हमसे बोला कि देखो 2 रुपए के लिए, मात्र 2 रुपए के लिए आप अपना भगवत धाम जाना कैंसिल कर सकते हो, यू कैन स्टॉप, अपनी टिकट फाड़ सकते हो, अपनी टिकट को आप फेंक सकते हो उठा के नाली में, जो टिकट से आप जाने वाले थे भगवत धाम, खाली 2 रुपए के चक्कर में, 2 रुपए के समोसे के चक्कर में आप अपने आप को तबाह कर रहे हो। इतना स्ट्राइक किया वो चीज, सभी को किया कि 2 रुपए के चक्कर में हमने अपना जीवन खराब कर दिया। इसलिए प्रभात कहते थे ओनली वन लाइफ टाइम, दैट्स इट, एक जीवन खाली थोड़ा सा तपस्या कर लो, एक जीवन अपने को कंट्रोल कर लो, एंड फर्दर आई विल टेक केयर ऑफ इट, डोंट वरी। सो दैट्स व्हाट, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट हम सबके लिए। अदरवाइज क्या है, दुनिया बहुत ही बुरा हाल है दुनिया में, आप देखो क्या है। प्रभात उदाहरण दे रहे हैं बॉम्बे का, दे रहे हैं प्रभात, क्योंकि प्रभात ने बॉम्बे में ये सब लाइफ देखा था। अ मैन ट्रेवल्स टू अर्न हिज लाइवलीहुड, एक इंसान सुबह सुबह अपना पैसा कमाने जाता है, सुबह सुबह भागता है, करते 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 लोकल ट्रेन पकड़ता है, धक्का मुक्की खाते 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 वो 1-2 घंटे की ट्रेन यात्रा करने के बाद वो पहुंचता है अपने ऑफिस, ऑफिस जाकर के इतनी मेहनत, डांट पड़ती है उसको, गालियां पड़ती हैं, काम ढंग से नहीं कर रहा, ये नहीं है वो नहीं है, 9 से 5 बजे तक वो पूरा काम करने के बाद फिर 2-3 घंटे ट्रैवल करते घर आता है, थोड़ा खाता है पीता है, थोड़ा मैथुन का सुख मिलता है उसे, टीवी भी देखता है, बस सो जाता है, खत्म, दैट्स इट। प्रभात कह रहे हैं व्हाट इज दिस लाइफ, इंडीड द डॉग्स एंड हॉक्स डू नॉट हैव टू वर्क सो हार्ड। देखिए कोई डॉग हॉग मेहनत कर रहे हैं, इतना सुबह सुबह भाग रहे हैं, ऑफिस कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, नो दे डोंट डू सो। कभी कोई जानवर को मेहनत करके नहीं देखा, लेकिन उनका सुख सेम है हमारे जैसा। तो इतना कष्ट, इतनी संघर्ष, इतनी तपस्या जब इंसान कर ही रहा है तो क्यों नहीं एक दिव्य पर्पस के लिए करे, एक डिवाइन लाइफ के लिए करे, डिवाइन लाइफ। और वो डिवाइन लाइफ क्या है, एक जन्म में प्राप्त हो सकती है। वैसे तो ऋषि मुनियों को कितने कितने जन्म लग जाते हैं इसको प्राप्त करने में, लेकिन जस्ट बाय द मर्सी ऑफ लॉर्ड श्री चैतन्य महाप्रभु, है ना, दे आर रेडी टू गिव अस, लॉर्ड श्री चैतन्य महाप्रभु, नित्यानंद प्रभु, दे आर वेरी वेरी मर्सीफुल। इवन चैतन्य भागवत में श्रील वृंदावन दास ठाकुर जो अपनी मंगलाचरण शुरू करते हैं, पहला श्लोक पढ़ते हैं, उसमें यही बात बोलते हैं, बहुत सुंदर चीज कहते हैं, उनकी व्याख्या करते हुए बताते हैं महाप्रभु नित्यानंद प्रभु की, अजानुलंबित भुजो कनकावदातो संकीर्तने कपितरो कमलायताक्षो विश्वंबरो द्विजवरो युगधर्म पालो वंदे जगत प्रिय करो करुणावतारो। तो वंदे जगत प्रिय करो करुणावतारो, दैट्स व्हाट करुणावतार, वंदे जगत प्रिय करो करुणावतार। सो दे आर द मोस्ट मोस्ट मर्सीफुल इनकार्नेशंस ऑफ द सुप्रीम, एंड दे हैव कम टू सेव एवरी वन ऑफ अस, हम सबको बचाने के लिए आए हुए हैं। उसके लिए क्या करनी है, छोटी मोटी थोड़ी मोटी तपस्या है उसको कर लेना चाहिए। तो अच्छा, तो तपस्या की इंपॉर्टेंस बताई, सब कुछ किया ऋषभ देव ने। अब कोई प्रश्न, नेक्स्ट प्रश्न ये पूछ सकता है कि भाई फिर मेरे को ये जो भक्ति योग है, ये भक्ति योग का प्रोसेस है, ये प्राप्त कैसे होगा, भक्ति मिलती कैसे, कहाँ से मिलती है ये, मार्केट में हम जाएंगे तो किस दुकान से जाके खरीद पाएंगे, थोड़ा सा बताइए जरा दुकान के बारे में कहाँ मिलेगी। तो वो बताते हैं कि भक्ति मिलती कहाँ से, बहुत इंपॉर्टेंट है। महत् सेवां द्वारम आहुर विमुक्तेस्तमो द्वारम योषितां संगि संगम महांतस्ते समचित्तः प्रशांत विमन्वयः सुहृदं साधवोये। बता रहे हैं कहाँ से मिलेगा, महत् सेवा द्वारम, ये मिलेगा किसी एक बहुत बड़े वैष्णवों की सेवा करके ही मिलता है, कि भक्ति इतनी आसानी से नहीं मिलती है। भक्ति में लोग बोलते हैं प्रभु जी प्लीज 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 कृपा करो कृपा करो, ब्लेसिंग दो ब्लेसिंग दो ब्लेसिंग दो, यू हैव टू डू समथिंग प्रैक्टिकल टू अट्रैक्ट देयर ब्लेसिंग, कुछ करना पड़ेगा ना। प्रभात भी कहते हैं डू समथिंग प्रैक्टिकल एंड देन यू गेट द ब्लेसिंग्स, कुछ करो तब यू गेट द ब्लेसिंग्स, ब्लेसिंग अपने आप मिल जाएगी, बट कुछ करो तो ब्लेसिंग के लिए। तो महत् सेवा द्वारा माहौल, और क्या है, खाली महत् सेवा द्वार
महत सेवा, भक्तों की सेवा करने मात्र से ही ना गेट द ओपन ऑफ द डोर्स ऑफ द लिबरेशन गेट्स ओपन, जो मुक्ति का रास्ता है वो खुल जाता है हमारे सामने, इट गेट्स वाइड ओपन। और इसी का जस्ट ऑपोजिट है तमो द्वारम योषिताम संगी संगम, किसी को नरक जाना हो तो उसका रास्ता भी बहुत आसान है जानना, योषिताम संगी संगम, योषित योषित मतलब अ सेंस ग्रेटिफाइंग लेडी और अ पर्सन ऑफ द सेम एट्रीब्यूट्स, है ना, एक विषयी व्यक्ति एक विषयी स्त्री, उनका संग करना बहुत आसान है, संग करिए उसका और आप आराम से क्या होंगे, नरक की ओर जाएंगे। महांतस्ते साम चित्त प्रशांत विमान या सुहृद साधवो ये, एंड दे आर वेरी वेरी डियर, है ना, दे ऑल आर वेरी वेरी डियर, दे आर विदाउट एंगर, साधव अच्छे से गुणों से भरे हुए हैं, सुहृद हैं हर किसी के। सो प्रभास सेज इन द ट्रांसलेशन सेज वन कैन attain the path of liberation from material bondage only by rendering service to highly advanced spiritual personalities. These personalities are impersonalists and devotees. Whether one wants to merge into the Lord's existence or wants to be with the personality of God, one should render service to Mahatma. Prabhupada ne khali bhaktong ki baat nahi ki hai. Mukti ke liye impersonalist ki bhi agar aapne sharan le li na, to bhi aap nikal sakte hain. That's the uniqueness of Prabhupada. For those who are not interested in such activities or associate with poor, with the people fond of women and sex, the path to hell is wide open. The Mahatmas are equipoised. They do not see any difference between one living entity and another. They are very peaceful and are fully engaged in devotional service. They are devoid of anger and they work for the benefit of everyone. They do not behave in any above nimble ways. Such people are known as Mahatmas. ये महात्मा शब्द क्या है पता होना चाहिए। ऐसा नहीं किसी को आपने महात्मा बोल दिया तो महात्मा हो गया। महात्माओं के कुछ लक्षण होते हैं, महात्मा के लक्षण यहाँ बताए हुए हैं, शांत होते हैं, गुस्सा नहीं होता है, उसके बाद हर किसी के भलाई के लिए कार्य करते हैं और कोई इस प्रकार से कभी वो व्यवहार नहीं करते जो बड़ा निंदनीय होता है, ऐसे महात्माओं के लक्षण होते हैं। Yes, let's read this one. The human body is like a junction. One may either take the path of liberation or the path leading to a hellish condition. How one can take these paths is described herein. On the path of liberation, one associates with Mahatmas, and on the path of bondage, one associates with those attached to sense gratification and women. There are two types of Mahatmas, the impersonalist and the devotee. Although their ultimate goal is different, the process of emancipation is almost the same. Both want eternal happiness. One seeks happiness in impersonal Brahm, and the other seeks happiness in the association of the Supreme Personality of Godhead. As described in the first verse, Brahman means spiritual or eternal. Both the impersonalist and the devotee seek eternal blissful life. In any case, it is advised that one become perfect. In the words of Chaitanya Charitamrita, asat sanga tyagam e vaishnava acharam stri sangi eka asadhu krishna bhakta ara. To remain unattached to the modes of material nature, one should avoid associating with those who are asat, materialistic. There are two kinds of materialistic. One is attracted to women in sense gratification and the other is simply a non-devotee. On the positive side is association with the Mahatmas and on the negative side is the avoidance of non-devotees and women hunters. So ye hai bahut important ki whom we want to associate with, very important. One we have on the one side, always dekho life mein hamesha Bhagwan hum sabko ek opportunity dete hain, options dete hain कि आप चाहो तो ये संग ले लो चाहे वो संग ले लो, इट ऑल डिपेंड्स ऑन द डिजायर द फ्री विल ऑफ अ लिविंग एंटिटी। कोई अगर जीवात्मा कह रही है कि सारे संसार में मेरे दुखों का कारण भगवान है तो गलत है। भगवान ने हमेशा आपको दो ऑप्शन दिया है, हमेशा चाहे तो आप अच्छा संग ले सकते हैं, यू कैन टेक एसोसिएशन ऑफ गुड पीपल, उनका संग लेकर के अपने जीवन को धन्य बना सकते हैं, अन्यथा आपके पास हमेशा ऑप्शन है क्या कर सकते हैं, आप बुरे लोगों का भी संग कर सकते हैं। और बुरे लोगों का क्या महाप्रभु बोलते हैं, असत संग त्याग ऐ वैष्णव आचार स्त्री संगी एक असाधु कृष्ण भक्त आर, है ना, वुमेन हंटर्स, प्रभाती वर्ड बहुत बड़ा यूज करते हैं, हंटर्स, दे आर हंटिंग आफ्टर वुमेन्स, तो उनको चाहे तो यूज कर सकते हैं, उनको चाहे तो एसोसिएट कर सकते हैं। और अनदर ऑप्शन इज एसोसिएट विद द डिवोटीज ऑफ कृष्ण, भगवान के भक्तों से संग करना। तो भक्तों के संग करके क्या होता है, व्हाट हैपेंस, ध्यान से सुनिएगा इस बात को, भक्तों का संग क्या होता है। एक्चुअली स्वयं भगवान भक्त बन के आए हैं, क्यों, क्योंकि वो भक्ति को समझने के लिए आए हैं। भक्ति है क्या, भक्ति का साइंस समझिए, भक्ति हर स्थिति में भक्तों के संग पर निर्भर करती है।
कोई अगर ये सोच रहा है ना अकेले बैठ के मैं बड़ा भक्ति कर लूंगा, मैं बहुत मैं एडवांस हो जाऊंगा, तो बड़ी गहरी अज्ञानता में है वो। क्यों? क्योंकि उसको ये समझ नहीं आ रही उसकी जो प्रेरणा है भक्ति की, उसको प्राप्त कहाँ से होती है। तो भक्ति की प्रेरणा हम सबको भक्तों से ही प्राप्त होती है। ये भक्ति अपने आप हवा से डिसेंड नहीं करती है, ये भक्ति हमेशा मिलेगी कैसे? भक्तों के संग से मिलती है, एसोसिएशन से मिलती है, उनके संग में रह करके, उनसे सुन करके मिलती है, उनकी सेवा करके मिलती है। दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। अगर हम भक्तों का संग नहीं करते, सेवा नहीं करते, तो आप देखिए भक्ति में वो प्रेरणा नहीं रह जाएगी। इसका बहुत सारा उदाहरण भी है, हम देखते हैं कितने सारे भक्त हैं, जैसे जैसे भक्तों के संग से दूर हो जाते हैं, वो भक्ति से दूर हो जाते हैं। भक्ति में करने की इंस्पिरेशन नहीं होती, माला करने का मन नहीं करता, डिजायर नहीं होती माला करने की, भागवतम खोलने का मन नहीं करता है। हमेशा दिन रात लोग फोन में लगे रहते हैं, फोन में, और फोन में लग के क्या करते हैं, उनको लगता है कि हम बहुत कुछ कर रहे हैं, काफी प्रोडक्टिव कर रहे हैं, बट एंड ऑफ अ डे अगर वो सोचें कि कर क्या रहे हैं अल्टीमेटली, तो देखेंगे कि पूरा दिन खराब हुआ। लेकिन वो पूरा दिन खराब भी हुआ, एनालाइज भी कर ले रहे हैं, सब कुछ कर ले रहे हैं, लेकिन तब भी अपनी समस्याओं से उठ नहीं पा रहे। व्यक्ति इतना गहरा जकड़ जाता है अपनी समस्याओं में कि उठ भी नहीं पाता है वहां से। इसीलिए वैष्णव की बहुत कृपा होती, करुणा होती है ना। इसी में बहुत ऐसे वैष्णव भजन लिखे गए हैं शास्त्रों में, है ना, और खास करके भक्तिनाथ ठाकुर के भजन, ऐसे बड़े सारे भजन हैं उसमें लिखे गए हैं। उस संदर्भ में भक्तिनाथ ठाकुर इसी भजन में बताते हैं, एक बहुत सुंदर भजन है, कहते हैं, ए मोना दुर्मति संसार भीतर पड़िया छीनु आमी, तब निज जान कोनो महाजने पठाइया दीले तुमी। कह रहे हे मोन दुर्मति, हे भगवान मेरी दुर्मति इतनी खराब हो गई, संसार में आ गया मैं, संसार में इतनी सफरिंग्स मैंने झेली, इतनी समस्याओं को झेला मैंने, इतने दुखों को उठाया मैंने, हे मोन दुर्मति संसार भीतरे हाँ पोड़ी आ छिनुआमी, आ गया मैं भगवान। तब निज जन, आपके कोई निज जन थे, आपके कोई भक्त थे जिन्होंने हमें उठाया, हमें पकड़ा, हमें लेकर के गए और भक्ति में जोड़ा, है ना। तब निजन कोनो महाजन पठाई दिले तुम्हें, मेरे को पठाया, पढ़ाया उन्होंने, बताया कि रे बाबा तुम क्यों इतना दुखी हो, क्यों इतना परेशान हो। महाप्रभु ने भक्ति को कंपेयर किया है भक्ति लता बीज से, बीज और भक्ति लता से कंपेयर किया है, टू बी मोर स्पेसिफिक। एक लता से क्यों कंपेयर किया महाप्रभु ने? कह सकते थे पेड़ भी हो सकती है ना, पेड़ का बीज दिया है, पेड़ बन सकते हैं। हमारी भक्ति कभी पेड़ नहीं बन सकती, भक्ति किसी भी स्थिति में होगी वो लता ही होगी। क्यों लता से कंपेयर किया? इसके दो कारण बताए जाते हैं। पहला कारण होता है लता का, कि लता कभी अपने सहारे पर नहीं चढ़ सकती। लता कभी सोचे कि मैं अकेले चढ़ जाऊंगी ऊपर और आराम से एकदम स्टाउट एंड स्ट्रांग एकदम सीधे खड़ी हो जाऊंगी, ऐसा संभव नहीं लता के साथ। लता को हमेशा क्या चाहिए? एक सहारा चाहिए, एक सपोर्ट चाहिए लता को, पहला रीजन। दूसरा, लता हर स्थिति में कमजोर होती है। वो 1 साल पुरानी लता हो, चाहे वो 20 साल पुरानी लता हो, वो लता हमेशा कमजोर होती है। उस लता को कभी भी काटा जा सकता है, उसको काटने में ज्यादा समय नहीं लगता है, तुरंत कुल्हाड़ी मारिए लता खत्म, या कोई जानवर आके लता को खा गया। तो इसीलिए दो चीजों से बड़ा बच के रहते हैं। पहली चीज तो सबसे पहले भक्तों का संग को नहीं छोड़ते कभी, नेवर एवर इन लाइफ भक्तों के संग को छोड़। ठीक है, भक्ति में उतार आएगा, चढ़ाव आएगा, नीचे गिरेंगे, ऊपर उठेंगे, दैट इज ऑल द पार्ट ऑफ भक्ति इटसेल्फ, वो भक्ति का पार्ट ही है, ये सब आएगा हमारे जीवन में। लेकिन संग को अभी नहीं त्यागना भक्तों के, पहला। जो भी गलतियां हो जाती हैं, जो भी ऊंच नीच हो जाती है, जो भी एक्स वाई जेड चीजें हमारे रिलेशन में हो जाती हैं, बस भक्तों के चरणों में गिर के हमें क्षमा मांग के आगे बढ़ जाना चाहिए। दैट्स इट, फिनिश। तो फर्स्ट थिंग इज नेवर एवर गिविंग एसोसिएशन ऑफ डिवोटीज। सेकेंडली इज उन कुल्हाड़ियों से बचना चाहिए, वो कुल्हाड़ी हमारे जीवन में बहुत सारी है। यहाँ पे तो स्पेसिफिक बात करें तो असत संग, क्योंकि देखिए अगर हमें भक्तों का संग नहीं होगा तो हम कहीं ना कहीं तो संग करेंगे संसार में, या तो भक्तों का संग करेंगे या तो भौतिकतावादी लोगों का संग करेंगे। भौतिकतावादियों का संग का क्या खतरा है? वो हमारे अंदर ऐसी इच्छाओं को छोड़ के चले जाएंगे, इसको पूरा करने में हो सकता है एक जन्म में भी पूरी ना हो पाए, इसलिए बार बार आपको जन्म लेना पड़ेगा। मेरे अंदर एक इच्छा आ गई, मैं भौतिकतावादी के साथ खड़ा था, उसने बोला यार क्या जबरदस्त ए क्लास जेड क्लास या जो भी कह लो मर्सिडीज आई हुई है, मानना पड़ेगा यार इस गाड़ी में बैठते ही हम चलते हैं लगता है एकदम हवा में उड़ रहे हैं, क्या गाड़ी है। उसने इतने
अच्छे शब्दों में ग्लोरिफिकेशन कर दिया, मेरे अंदर इच्छा आ गई कि यार सही बात है यार, होना तो चाहिए तो मर्सिडीज ही होनी चाहिए, उसी में चलना है मुझे। अब समस्या क्या है इस मर्सिडीज के साथ, मैं इस जन्म में अपनी इस तनख्वाह पे, इस मेहनत पे, इस कमाई पे तो नहीं ला सकता इसको। इच्छा तो मेरे अंदर डाल दी उसने, बीज डाल दिया, बीज तो आएगा ही आएगा कहीं ना कहीं से, आ गया डाल दिया उसने, इस जन्म में नहीं पूरी कर पाई। भगवान ने देखा बेचारा अधूरी इच्छाओं के साथ मर रहा है, चल भाई तेरे को बड़े घर में इतनी भक्ति की है, धनी परिवार में जन्म देता हूँ, बचपन से ही तुम मर्सिडीज में घूम ले, कृष्ण से मर्सी रख देंगे वहां पर। लेकिन नुकसान क्या हुआ, वो जो इच्छा का बीज था वो डाल दिया गया, वो इच्छा का बीज एक बार अंदर आ गया इतना आसानी से नहीं जाता है। इसीलिए असत्संग त्याग ऐ वैष्णवाचार, महाप्रभु कहते हैं इसी बात को, असत्संग त्याग ऐ वैष्णवाचार, स्त्री संगी एक असाधु कृष्ण भक्त। इसलिए we should try to avoid the association as far as possible. अब कोई कह सकता है मैं तो घर में अकेले बैठा हूँ लॉकडाउन में, हर तरफ से बंद हूँ, मैं कोई ऐसा सत्संग नहीं कर रहा हूँ, मेरे पास कोई सत्संग नहीं है। हमारा सबसे बड़ा सत्संग है हमारा साथ में बैठा हमारा छोटा सा नन्ना सा एक बच्चा जो दिन भर बचता रहता है ना, सबके पास होगा ये, और सब लोग अपने अपने पास जेब में रखते हैं इसको संभाल के। सबसे सत्संग इसी का हो जाता है, दुनिया पूरी दुनिया खुली हुई इसमें, कहीं से कहीं पहुंच जाओ है ना, तो वेरी डेंजरस, वेरी डेंजरस। ट्राई टू अंडरस्टैंड द सीरियसनेस ऑफ द मैसेज व्हाट लॉर्ड ऋषभ देव इज गिविंग, और हम सब के लिए इस मैसेज को उतारना अपने जीवन में बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, सो टुमारो विल गो थ्रू द थर्ड एंड द फोर्थ वर्स, एंड स्लोली स्लोली वी विल गो एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड हाउ सीरियस द मैसेज ऑफ द श्रीमद् भागवतम इज। ओके, श्रील प्रभुपाद की जय, श्रीमद् भागवतम की जय, गीता गौर प्रेमानंदी।